दिया के चैनल में सभी फ्रेंड्स का मोस्ट वेलकम है। और फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं अपने पार्टी वियर आपके सिले सिलाई कपड़े दिखा रही हूँ, जो कि सर्दियों के रहने वाले दुपट्टे के साथ। ये भी सॉफ्ट आपका सूट रहेगा, बहुत ही प्यारा पार्टी वियर। ये देखो, इस पे कढ़ाई का प्रिंट का काम हो रखा है। एक से हटकर एक आपको इसमें डिजाइन दिखाया जाएगा। ये देखिए, ये आपका एल साइज। अब इसका मैं आपको मोटा मोटा समझा दूँ, क्योंकि सभी का किता ये अपना नाप पता हो है। जिसने जो कलर डिजाइन पसंद आवे फटाफट व्हाट्सएप पे ऑर्डर करो। 98-130-19-056। ये देखो, गले के नीचे कितनी प्यारी कढ़ाई हो रखी है। ये आपकी साइड में आएगा, चेस्ट के 42 इसकी लेंथ रहेगी। वाइन पर्पल कलर आपका ये सूट रहेगा। ये देखो, नीचे भी कितना प्यारा इस पे काम हो रखा है। एल साइज है, 42 लेंथ है, 23 इसकी चेस्ट रहेगी, कमर 21 रहेगी और इसकी हिप रहेगी 23.5। अब ये देखो, इसकी बाजू पे भी आगे देखो कितनी प्यारी इस पे कढ़ाई हो रखी है। 17 इसकी बाजू की लेंथ रहेगी और आगे की बाजू की गोलाई रहेगी 6। अब दिखाती हूँ आप लोगों को इसका प्लाजो। ये देखो, बेबी सॉफ्ट इसका प्लाजो रहेगा। बिल्कुल हटके शानदार आपका कपड़ा आ गया है। अब इसकी लेंथ बता दूँ आपको, 38.5 इसकी प्लाजो की लेंथ रहेगी और इसकी पोंचे की गोलाई रहेगी 6.25। अब इसका आपको दुपट्टा दिखाती हूँ, बिल्कुल हटके पार्टी वियर आपका ये दुपट्टा रहेगा। ये देखिए, स्टोल इसका 20 इंच का लंबा चौड़ा इसका स्टोल रहेगा। ये देखो कितना प्यारा इस पे काम हो रखा है स्टोल के ऊपर। शादी ब्याह में भी आप इसको डाल सकते हो। बिल्कुल हटके इसकी वैरायटी रहेगी। ये है आपका एल साइज। अब दिखाती हूँ आपको एक्सएल। एल का कलर चार्ट दिखा देती हूँ। दूसरा आपको साइज सेम रहेगा, ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी इसलिए सारा इसका सेम रहेगा, पैटर्न चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ये आपका मेहंदी कलर एल साइज का, अलग डिजाइन आएगा, अलग लुक आएगी। ये इसकी देखो बाजू रहेगी। बाजू पे ये देखो कितना प्यारा इस पे कढ़ाई का प्रिंट का काम हो रखा है। ये इसका कलर चार्ट रहेगा। वही सेम इसका प्लाजो रहेगा मेहंदी कलर का। इसका मेन टारगेट है आपको कलर डिजाइन दिखाना। अलग चार्ट है, अलग वैरायटी है। ये देखिए, ये इसका स्टोल आएगा पार्टी वियर मेहंदी कलर का, लंबा चौड़ा। ये देखो, लंबाई चौड़ाई इसकी फुल रहेगी। ये दोनों आपके एल साइज। अब दिखाती हूँ आपको एक्सएल साइज, इसी बेबी सॉफ्ट कपड़े में पार्टी वियर में। ये देखो, ये आपका एक्सएल रहेगा। कलर भी बिल्कुल हटके है एक से एक। ये आपका एक्सएल साइज है और ये वाला इसका डिजाइन रहेगा। अब इसका भी मोटा मोटा आप लोगों को समझा दूँ। कलर भी बहुत ही प्यारा है इसका। जो आपको दिखाई दे रहा है बिना कैमरे के, बिना फिल्टर के, ये नॉर्मल कैमरे के साथ फोटो बनाई जा रही, वीडियो बनाई जा रही है। जैसा दिखा रखा है वही आपको कलर दिया जाएगा। 43.5 इसकी लेंथ रहेगी। गोल इसका गला बनाया हुआ है। गले के नीचे देखो कितना प्यारा कढ़ाई का काम हो रखा है। 22 इसकी चेस्ट रहेगी, कमर इसकी 20 रहेगी और हिप इसकी 22 रहेगी। मेरे जैसी काकी ताई बन गई है, आराम से आ जाएगा एक्सएल साइज। बाजू इसकी भी 17 रहेगी आपकी और आगे की गोलाई 6.25 रहेगी इसकी। अब इसका प्लाजो देखो, इसके प्लाजो पे भी आप लोगों को काम दिखाया जाएगा। ये देखो, उनके प्लाजो सेम थे, इस पे हट के काम है। सैंतीस बाजू की
37 प्लाजो की, सॉरी, इसकी लेंथ रहेगी 7.5, इसकी गुड़ाई रहेगी। बिल्कुल हटके ही आपका कलर रहेगा। ना आप इसको हरा बोल सकते, ना इसको नीला बोल सकते, मिक्स आपका ये कलर रहेगा। लंबा चौड़ा इसका ये स्टोल रहेगा पार्टी वियर। तो फ्रेंड्स, आप सभी को कैसा अपना ये कपड़ा लगा, कैसे आपको रेट लगे? रेट रहेगा इसका 1200, फ्री शिपिंग अगर रोहतक के आसपास मंगाते हो तो। और फ्रेंड्स का की ताई हाथ जोड़ के एक ही बात कहूँगी, अपने चैनल को लाइक शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। राम राम।